काश मेरे लफ्ज़ उसके दिल पर ऐसा असर करे, काश मेरे लफ्ज़ उसके दिल पर ऐसा असर करे, वो मेरे करीब आकर कहे चलो जी भर प्यार करें, चलो जी भर प्यार करें। आदत सी लग गई तुझे हर वक्त सोचने की, आदत सी लग गई तुझे हर वक्त सोचने की, अब इसे प्यार कहते हैं या पागलपन ये मुझे पता नहीं, ये मुझे पता नहीं। दिल में आपकी हर बात रहेगी, दिल में आपकी हर बात रहेगी, जगह छोटी है मगर आबाद रहेगी। चाहे हम भुला दे इस ज़माने को, चाहे हम भुला दे इस ज़माने को, यही प्यारी सी दोस्ती हमेशा याद रहेगी, यही प्यारी सी दोस्ती हमेशा याद रहेगी। दिल से प्यार से गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। आपकी शाम मुबारक हो, आपकी शाम मुबारक हो।